हेलो दोस्तों, आप सभी को सुबह का मेरा नमस्कार। आज हम बात कर रहे हैं सूखी खांसी की। अगर आप सूखी खांसी से परेशान हैं तो यह इस तरह से एक पान का पत्ता लीजिए और यह है हमारे पास कुछ भुनी हुई अजवाइन और मुलीठी के टुकड़े। अब हम इसमें 2 चुटकी अजवाइन के डालेंगे इस तरह से, और अब हम इसमें डालेंगे मुलीठी के 2 टुकड़े, और अब हम इसे फोल्ड करेंगे इस तरह से। और यह तैयार है सूखी खांसी के लिए। जबरदस्त इलाज है आपके लिए। इससे आपके ओंठ लाल तो नहीं होंगे, लेकिन आपकी खांसी हो जाएगी छूमंतर। ऐसे छोटे छोटे टिप्स पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें।